गैस देखिए ये है अपाचे RTR 160। इसकी हमने सर्विस की है, लेकिन इसके हम डिस्क ब्रेक में हैं। फ्रंट भी डिस्क ब्रेक है और रियर भी डिस्क ब्रेक है, लेकिन इसके हम बैरिंग खोल करके बैरिंग में ग्रीसिंग करेंगे। वेलकम माय यूट्यूब चैनल, मैं हूं इस्तेमाल। आप देख रहे हैं आर कादरी ऑटोमोबाइल। गैस वीडियो शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस के हवाले से भी मालूमात आप तक पहुंचे। इसके लिए हम पहिया खोलेंगे, इसके एक्सल का नट। इसी व्हील खुल चुका है। SKF का इसके अंदर बैरिंग पड़ा हुआ है। बैरिंग का नंबर है, इसमें 6301 का बैरिंग है, SKF का पड़ा हुआ है। इसकी हम ये सील निकाल करके इसके अंदर ग्रीस भरेंगे। ये काला पड़ चुका है, इसके अंदर इसको साफ़ करेंगे। इसके अंदर ही दूसरा ग्रीस भरेंगे। वैसे इसका पहिया घुमाएं तो इस तरफ भी एक बैरिंग होता है, ये भी वही नंबर है 6301। इसकी सील निकाल दी हमने। इसको साफ कर दिया। बीडोल देखो, ग्रीस से बीडोल। इसको हम इसकी बैरिंग में भरेंगे। इसके लिए हम इसको डिब्बा खोला हमने, ऐसे ग्रीस को भरते हैं इसके बैरिंग में। इसमें बैरिंग में ग्रीस भरने की हमें ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि हम गाड़ी धुलते रहते हैं तो इनमें पानी पहुंच सकता है, ये जाम ना हो जाए। इसको ग्रीस भरते रहेंगे तो ये जाम नहीं होंगे, तो गाड़ी हमारी मुलायम चलेगी। इसलिए हालांकि सील तो लगी होती है, पानी नहीं पहुंचता है, लेकिन फिर भी हमें इसका मेंटेनेंस रखने के लिए सर्विस जब हम कराते हैं तो हमें इसके पहिए खुलवा लेना चाहिए व्हील, जिससे इनमें ग्रीस भर जाए, गाड़ी हमारी फ्री चले, बैरिंग जाम ना चले। इसका हमें ये ध्यान रखना है कि ये इसी में फंसे। फिट करने के लिए इससे पहले इस पर तेल लगा लेंगे, जिससे ये भी जाम ना हो। सब पहिया खुलता रहा तो जाम नहीं होगी, आराम से निकल जाएगी। तो गैस ये अगला पहिया हमारा फिट हो चुका है। अगर आप हमारे चैनल पर नया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए, और हमारी वीडियो को लाइक करें। बस पहिया कस चुका है, इसको सही लग रहे हैं। रियर पहिया है पिछला वाला, इसको काटते हैं।
काट दें। इसका ये छोटा वायरिंग है साइड, ये 6202 वायरिंग नंबर है। इस साइड का वायरिंग 6302 है। गैस फिट हो चुका है ये पहिया इसका।